एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे न्यू वीडियो के साथ। तो आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। जिसके घर में बच्चे हैं, छोटे बच्चे, बड़े बच्चे हैं, जैसे भी बच्चे हैं, उसके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर लाइक आए तो बस, पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज का वीडियो मैं ये टॉपिक पे लेके आई हूँ ना कि अभी जैसे कि हम लोग देख रहे हैं कि वेदर चेंज हो रहा है, रेनी सीज़न आ गया है और मौसम बदलने के साथ साथ बच्चों का तबीयत ख़राब होना एकदम लाजमी है। होता ही है तबीयत ख़राब, बच्चा का कितना भी केयर करें हम लोग, तबीयत ख़राब होता ही है अगर सीज़न चेंज होता है तो इसमें कुछ नहीं करना है, डरना ज़रा भी नहीं है। अगर घर में नॉर्मल सा सर्दी जुकाम होता है, हल्का सा खांसी होता है तो ये अच्छा है। जैसे बच्चों के अंदर जो कफ जमा रहता है ना, जो बलगम जमा रहता है ना, वो नाक के थ्रू, मुंह के थ्रू निकल जाता है, तो ये अच्छा है, इसमें कोई डरने की बात नहीं है। हाँ, ऐसा है कि ज़्यादा अगर परेशानी पड़ता है, सर्दी जुकाम के साथ फीवर भी आने लगा है, तो हमें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, ज़रूर करना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर हल्का सा जुकाम है, हल्का सा खांसी है और लग रहा है कि नहीं कफ उसके अंदर जमा है, खांसी में साउंड आता है ना कफ का, तो गले में आता है, तो वो अगर फील होता है ना, तो इसके लिए हमें पहले घर में होम रेमेडी, अपना जो घर का जो उपचार है वो पहले करना चाहिए। अगर अभी तुरंत तबीयत ख़राब होता है, तुरंत फटाक से डॉक्टर के पास दौड़ के जाओ ना, तो ये मतलब कुछ ज़्यादा हो जाता है, बच्चे भी चिड़चिड़ा हो जाते हैं और पेरेंट्स भी उससे डिस्टर्ब रहते हैं। तो ऐसा हमें करना चाहिए ना कि ये चीज़ हमें इग्नोर करना चाहिए और घर में अगर होम रेमेडी से अगर बच्चा ठीक होता है तो पहले वही ट्राई करना चाहिए। तो मैं अभी इस सीज़न में अपने बच्चे को मैं क्या दे रही हूँ ना, वो मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ शेयर करूँगी। वीडियो को एंड तक देखिएगा। और पहले बच्चे का अगर अपना इम्यूनिटी हम लोग स्ट्रॉन्ग करेंगे ना, तो बच्चा थोड़ा बीमार भी अगर पड़ेगा तो वो घर में ठीक हो जाएगा जल्द से जल्द। तो मैं इस वीडियो में आप लोग के साथ पूरा शेयर करने वाली हूँ जो मैं बच्चे को अपने दे रही हूँ, क्योंकि मेरी बेटी का तबीयत ख़राब हो गया था, जुकाम हो गया, खांसी हो गया, तो उसको थोड़ा सा दिक्कत महसूस हो रहा है 2 दिन से। तो मैं अभी यही दे रही हूँ। तो देख रही हूँ मैं, वो तीसरे दिन एकदम नॉर्मल हो गई, ठीक भी हो गई है। अभी उसे डॉक्टर के पास भी नहीं ले जाना पड़ा और उसे घर में भी कोई बुखार का दवाई नहीं देना पड़ा। तो ये हल्का सा ज़ुकाम में हम बच्चों को भी दे सकते हैं और जो बड़े हैं वो भी ले सकते हैं। अभी क्या है कि एक दूसरे के कांटेक्ट में आने से भी ना एक दूसरे को ये सर्दी जुकाम फैल जाता है। ये भी हवा में भी ऐसा वायरस रहता है, तो एक दूसरे को हो जाता है। तो इस सीज़न में ज़्यादातर ये प्रॉब्लम कॉमन है, होता ही है, तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है। मैं अभी जो मैं दे रही हूँ अपने बच्चों को वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। वीडियो को एंड तक देखिएगा और अगर पसंद आए तो ये घर में कीजिए। अगर बच्चा लेता है तो ये बहुत अच्छा है, और अगर बच्चे को लगे कि उसको टेस्ट में कुछ दिक्कत हो रहा है, नहीं लेना चाह रहा है, तो फिर नेक्स्ट कुछ मैं अगर ट्राई करूँगी अपने बच्चों पे तो वो मैं लेके आऊँगी। ठीक है, तो देखिए मैं क्या करती हूँ।